टाउन हॉल आदि स्थानों पर यूनिटी संस्था की ओर से वितरित किए गए गर्म कंबल और खाद्य सामग्री। आपको बता दें कि शाहजहांपुर में समाज सेवा में अग्रणी भूमिका निभा रही यूनिटी संस्था द्वारा खून जमा देने वाली कड़कड़ाती ठंड में सार्वजनिक स्थानों पर जरूरतमंदों को ऊनी कपड़े, कंबल और चाय, बिस्किट, ब्रेड आदि खाद्य सामग्री वितरित की गई। आपको बता दें कि तस्वीरों में दिख रहा नजारा शाहजहांपुर नगर के टाउन हॉल स्थित बाबा विश्वनाथ मंदिर और यात्री निवास व रेलवे स्टेशन रोडवेज बस स्टैंड परिसर का है, जहां नारी शक्ति की मिसाल कायम करने वाली यूनिटी संस्था की जिला अध्यक्ष एकता अग्रवाल, सचिव रचना मोहन और संरक्षक डॉक्टर संगीता मोहन अपनी टीम के साथ पहुंची और जरूरतमंदों को ठंड से बचने के संसाधन उपलब्ध कराए। आज हम लोगों ने यूनिटी संस्था की तरफ से, जो यूनिटी संस्था के अध्यक्ष हैं एकता अग्रवाल जी, उनके साथ उनके नेतृत्व में हम लोगों ने जगह जगह पर जहाँ पर लोग ज़रूरतमंद थे, जैसे कि हम लोगों ने बांटे रेलवे स्टेशन पर, रोडवेज में, जिला अस्पताल में, और ऐसी कई जगह थी जहाँ में लोग ऐसे लोग मिले रास्ते में जहाँ पर ना तो अलाव था और ना ही उनके पास बेहतर ढंग से कंबल थे, और ऊनी कपड़े, खाने का सामान जैसे कि चाय, ब्रेड, बिस्किट, ये हम सब लोगों ने वितरित किया। और अच्छी बात ये रही कि जैसे विगत वर्षों में, आज से करीब 5-7 साल पहले हमें ऐसे बहुत से लोग दिखते थे जिनके पास नहीं होता था। आज ऐसा लोगों की गिनती कम थी, पर फिर भी जो ज़रूरतमंद लोग थे उनको हम लोगों ने यूनिटी संस्था की तरफ से कंबल, ऊनी वस्त्र और चाय, ब्रेड, बिस्किट, बाकी खाद्य सामग्री वितरित की। और मौसम को देखते हुए इतनी ज़्यादा ठंड हो रही है, तो ये यूनिटी संस्था की तरफ से हम लोगों ने ठंड में एक पहल की आज।